अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आज आप लोगों के लिए रात में जो लोग खर्राटे लेते हैं उनकी इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए एक आसान सी रेमेडी लेकर आई हूँ। इस रेमेडी को इस्तेमाल कर आप अपने खर्राटों से निजात पा सकते हैं और जो लोग आपके इर्द-गिर्द मौजूद हैं उनको भी ये रेमेडी इस्तेमाल करवाकर आप उनके खर्राटों से निजात पा सकते हैं। चलिए देखते हैं कि हमें किस तरह से इस्तेमाल करना है रेमेडी को। आपने करना कुछ यूँ है कि आपने एक टॉपर लेना है और उसके अंदर आपने सरसों का तेल फिल करके रख लेना है और जिसको ये खर्राटों की प्रॉब्लम हो उसको रात को सोने से कुछ देर पहले आपने 5 कतरे जो है सरसों के तेल के यानी मस्टर्ड ऑयल के नाक के अंदर डालना है इस ड्रॉपर की मदद से। ये कतरे आप एकदम ना डालें, 2-2 सेकंड 4-4 सेकंड के गैप से डालें और उसके बाद आप फिर सो जाइए। इंशाल्लाह कुछ ही दिनों के अंदर आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपके खर्राटे की आवाज़ आना बंद हो जाएगी। तो आपने कोई और सा तेल नहीं लेना, आपने सिर्फ सरसों का यानी कि मस्टर्ड ऑयल ही लेना है। उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की रेमेडी आप लोगों को पसंद आई होगी। मेरी इसी तरह की आसान सी रेमेडीज़ को हासिल करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोज़ को लाइक और शेयर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।